अस्सलाम वालेकुम जी। आज हम अनबॉक्सिंग करने लगे हैं। हमें ख़ुद भी नहीं पता क्या अनबॉक्सिंग करने लगे हैं, क्योंकि 2-3 चीज़ें मंगवाई थी और ये एक्सपेक्टेड भी नहीं था क्या आना है। एक मिनट एक मिनट क्या एक मिनट किसने करनी है अनबॉक्सिंग? चले फिर नेक्स्ट फिर वो क्या कहते हैं, अनबॉक्सिंग फ़ारान करेंगे। तुम ही कर लो क्योंकि तुम्हारे पैसों का है ये। चलें जी, नेक्स्ट मैं दूंगा। ठीक है, करें जी, बिस्मिल्लाह पढ़ के अनबॉक्सिंग करें। पहले पता तो लगे ये हमने मंगवाया क्या था, यही नहीं पता हमें। कैंसिल हो गया था। क्यूब तो हमारे कैंसिल हो गए थे ऑर्डर। क्यूब क्यूब क्यूब। वाह, इधर रखें ना, सामने रखें इधर। माशाल्लाह, ये क्या है? पहले आप ऐसा करें कि अरशान पहले, ये वैसे आए किसके, ये अरशान के फ़ारान के हैं? फ़ारान के हैं ना। फ़ारान आप इधर बैठे इधर आके। मेरे पैसों के तुमने खोल ले मेरे। चलें जी, ठीक है जी, आपके पैसों के। बिस्मिल्लाह करें। पहले मेरा ख्याल से छोटा खोल लेते। नहीं चलो एक मिनट चले अब खोल लेता हूँ मेरे। नहीं, जब आपका आएगा तो फिर आप खोलिएगा ना। मैं अभी भी 1000 लेती। अच्छा, 1100। वाह, तो मंगवाया क्या है आपने? 1100 रहता है मंगवाया तो। आपने गाड़ी मंगवाई है ना अपनी? वो लेपर्ड कार के लाती है। अच्छा, और वो कितने की थी? हाँ, क्यूब आ गए। वो 5000 की है। वहाँ पे अभी भी ईमेल है। हाँ, 4999 की है। ये देखें जी, ये अरशान साहब हैं, ये फ़ारान साहब हैं। मुक्का मुक्की नहीं करने का। लोगों जरा सबर करो, कहा था ना मुक्का मुक्की नहीं करने का। और जान है नहीं, नीचे बैठो बहुत ही इसका भी मैं खोलूंगा। पहले ये तो खोल के दिखा देते। ये मैं खोल। एक मिनट सिर्फ फ़ारान खोलेंगे ना, फ़ारान की चीज़ है। यो चलो बड़ी चीज मैं खोल लूंगा। क्या था ना, मुक्का मुक्की नहीं करने का। देखिए, मैं हेल्प करूँ आपकी? यहाँ से खुलेगा ना। कितना छोटा होगा। दिखें यहाँ से ऐसे। हाँ, ये देखें, ये ये क्या चीज़ है जनाब अली? 2x2 क्यूब। वाह यार, आपने तो उसका बॉक्स से बिल्कुल फटके ही निकलेगा वो फटके ही निकलेगा। माशाल्लाह। ये भी निकला है। नहीं, ये तो गन है। ये देखें जी, ये है। अब इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। कोई है यानी कि स्मूथ है। एक मिनट, स्क्रैम्बल ना करो। हाँ, अरशान स्क्रैम्बल ना वो ना करें कि ये सारा, हाँ ये है ना। ये भी हाँ, अब इसका ये नहीं, ये नहीं होता। अच्छा, ये 3x3 का है। एक मिनट पापा, ये एक मिनट, ये फ़ारान साहब भी करेंगे तो आई थिंक बेस्ट है। ये ले। अच्छा जी, ये है। यानी कि बेसिकली क्यूब्स मंगवाए थे। ये 2x2 का क्यूब है यार, इसकी क्वालिटी वैसे अच्छी है वैसे, बाय द वे। अरशान, ये अब आपने यूट्यूब पे सर्च करना है और मुझे बना के दिखाना है दोबारा, वरना ये मत यार। ये तो बड़ी क्वालिटी बड़ी अच्छी है इसकी। ये तो बड़ा स्मूथ है। वाह, इट्स अमेजिंग। हमने खुद ही खराब कर दिया। अच्छा, ये थर्ड वन है। इसे क्या, ये कौन पिरामिड पिरामिड है? ये पिरामिड क्यूब है। क्यूब तो नहीं कह सकते यार, पिरामिड ही हुआ ना फिर, क्योंकि क्यूब समथिंग डिफरेंट है। वाह, ये मैं कर ओए वो गिर भी गया नीचे। क्या कर रहे हो? तीन आए। माशाल्लाह माशाल्लाह। बना लेना अब इनमें से कोई एक मिनट दिखाइएगा। कोई एक बना ये लेना। कैमरा पकड़िएगा जरा, मुझे भी दिखा दें जरा। चलें दिखाएं। अब ये करना क्या है इसको? अच्छा, ये ऐसे होता है। अच्छा, ये ऐसी मूवमेंट है सभी सारी ना। वो हो ये ऐसे मूवमेंट है यार। ये तो बड़ी इम्पॉसिबल सी चीज़ लग रही है अरशान। कोई लो, हर पोर्शन ही इसका चेंज होने वाला है। और ये तो हमने मिक्सिंग कर दी सारी पकड़ के। तो मिक्स होना ही था। ये देखे ना, अगर ये रेड था, मुझे अब ये बना के दिखाओ भाई, ये बात गलत है।
ये देखे ना ये बनता ही अच्छा नहीं है, 2x2 का हम इजीली बन लेते सकते क्यों हैं। जब बनता नहीं है तो? हेलो, खेलने के लिए लेते हैं। क्या खेलना क्या है? अच्छा बस सिर्फ खेल के बस फेंक देना है, बस ये बनाना नहीं है ऐसे, हैं नहीं बनाना ना। दिखाएं जरा ये देखे ना, ये वैसे क्वालिटी इनकी बड़ी अच्छी है। सोचेंगे ना कैसे बनाएंगे, यूट्यूब पे सर्च करें ना। और वीडियो में थोड़ी ना वे बात करेंगे कैसे बनाएंगे। चलें जी, तो ये जनाब अली था हमारा आज का क्यूब्स का। अब हम नेक्स्ट अनबॉक्सिंग करेंगे। एक गाड़ी मंगाई है अरशान ने, वो अपने हैंड्स के जो है इशारों सिग्नल से वो मूव करती है। वो आएगी मेरे ख्याल से कल या परसों तक आएगी। चलें से बाय, गुड बाय कर दें। बाय। गुड बाय। ये देखें, एक लाइन बना दी, अल्लाह गुड हाफिज़। ये